पिछले दिनों प्रयागराज में एक तकरीबन 150 साल पुरानी मस्जिद को ये कहते हुए डिमोलिश कर दिया गया था कि वो रेलवे की जमीन पर बनी हुई है। अब वाराणसी में काशी रेलवे स्टेशन के मॉडल स्टेशन के रूप में विकसित करने के नाम पर रेलवे प्रशासन ने मेन डोर के पास, रेलवे का स्टेशन का जो मेन डोर है उसके पास एक मस्जिद है जो तकरीबन 900 साल पुरानी है, मस्जिद गंज शहीदा। इसको 20 जून 2026 तक खाली करने का नोटिस चिपका दिया गया है मस्जिद के ऊपर। आप टीवी स्क्रीन पर इस नोटिस को देख सकते हैं और इस नोटिस में यह लिखा है कि 20 जून तक इस मस्जिद को खाली कर दिया जाए। और यह कहा गया है कि मस्जिद इसलिए डेमोलिशन की जा रही है क्योंकि रेलवे स्टेशन को बनाया जा रहा है, उसका रीडेवलपमेंट किया जा रहा है, इसलिए इस मस्जिद को गिराया जाना ज़रूरी है। और बाधा बताया गया है, जो विकास कार्य हो रहे हैं उसमें इसको बाधा बताया है। रेलवे के अनुसार इस ज़मीन से जुड़ा मुकदमा सिविल कोर्ट द्वारा पहले ही खारिज किया जा चुका है, लेकिन जो खारिज किया गया है उसको लेकर ज्ञानवापी मस्जिद कमेटी का जो कहना है, ये आरोप है मस्जिद कमेटी का कि जो मुकदमा खारिज किया गया वो इसलिए खारिज किया गया था क्योंकि मस्जिद कमेटी की तरफ से उसकी सही तरीके से पैरवी नहीं की थी। कोई भी मस्जिद कमेटी का पक्ष वहां पर नहीं पहुंचा था। अब जब नोटिस चिपका गया है तो अब तमाम लोग जाग गए हैं। अक्सर ये देखा जा रहा है कि जहां जहां पर भी बिल्डोजर चलाया जा रहा है कदीमी मसाजिद पर, चाहे वो जयपुर की बात करें, चाहे वो संभल की बात करें, चाहे वो प्रयागराज की बात करें, या अब इलाहाबाद की बात करें, या अभी 2 दिन पहले जिस तरह से मेरठ में एक मस्जिद को नोटिस दिया गया और उसे थाने की ज़मीन पर बना हुआ बताया गया, तो इन तमाम मामलों में अक्सर मुसलमानों की गलती ये सामने आती है कि उसकी सही तरह से पैरवी नहीं की जाती, या फिर देखा यह जाता है कि नोटिस इस हिसाब से चिपकाया जाता है कि आप कोर्ट ना पहुंच पाएँ। 2-3 दिन का समय दिया जाता है जब कोर्ट बंद होती है, या अगर हाई कोर्ट की बात करें वोकेशनल बेंच काम कर रही होती हैं, बाकी जजेस छुट्टी पर होते हैं। और ये सारी कार्रवाई ख़ास तौर से जो जून की कोर्ट्स की छुट्टियाँ होती हैं उसके दरमियान इन तमाम मसाजिदों को निशाना बनाया जा रहा है। लगातार रोज़ाना इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं कि मसाजिदों को शहीद किया जाएगा। अब ये मामला 20 तारीख का इसमें वक्त दिया गया है। 20 जून को सैटरडे है। अक्सर यही देखने में आ रहा है कि ख़ास तौर से आपने देखा कि जो मस्जिद गिराई गई है मंडे की सुबह में जयपुर में, जो 45 साल पुरानी मस्जिद थी, मामला कोर्ट में चल रहा था, लेकिन कोर्ट खुलने से पहले पहले पूरी मस्जिद को जमींदोज कर दिया गया, पूरी तरह से उसको गिरा दिया गया। इसी तरह से अब इस मस्जिद की भी बारी सैटरडे रखी गई है ताकि संडे को कोर्ट बंद होगा और कोई जो है आप उसमें कोई किसी तरह की राहत नहीं मिल सकती। लेकिन अभी भी 3-4 दिन का वक्त है, अभी भी कोर्ट पहुंचा जा सकता है। आज मंगलवार है और नोटिस चिपकाया गया है, इसलिए जिम्मेदारी बनती है मस्जिद कमेटी की तुरंत जो है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट का रुख करें और वहाँ से इस पूरे मामले पर स्टे लें, क्योंकि 900 साल पुरानी मस्जिद बताई जा रही है और किसी भी कीमत पर इसे रेलवे की ज़मीन नहीं कहा जा सकता, क्योंकि रेलवे का कहीं उसका क़याम भी नहीं हुआ था। जैसा कि अभी प्रयागराज वाला मामला था कि 1852 में भारत में पहली रेलवे लाइन की शुरुआत हुई थी, लेकिन उस मस्जिद को ये कहते हुए डेमोलिश कर दिया गया कि वो रेलवे की ज़मीन पर बनी हुई थी, जब रेलवे का कोई तसव्वुर नहीं था। लेकिन ऐसा ही मामला अब यहाँ पर सामने आ रहा है। 1034 ईस्वी का इसका ये बताया जा रहा है, यानी 1834 से 83 से 84 के बीच इसमें जो है नक्शे में ये मस्जिद मौजूद है, जबकि काशी रेलवे स्टेशन का निर्माण काफ़ी बाद में 1887 में हुआ था। और उसके साथ ही कमेटी के लोगों का ये कहना है कि अंजुमन इंतज़ामिया इस नोटिस की वैधता पर गंभीर सवाल उठाते हुए कहा है कि कमेटी के सचिव SM यासीन का दावा है कि ये ऐतिहासिक मस्जिद 1034 ईस्वी की है और 1883 से 84 के बंदोबस्ती नक्शे में भी दर्ज है, जबकि काशी स्टेशन का निर्माण काफ़ी बाद में 1887 में हुआ था। उन्होंने कहा है कि कोर्ट में मुकदमा केवल पैरवी न होने के कारण खारिज हुआ था। ऐसे में कमेटी इस नोटिस के खिलाफ जल्द ही हाई कोर्ट में अपील दाखिल करने की तैयारी कर रही है।